खांसी में जो है इरिटेशन होने पर या उसमें कोई रोग होने से होती है या अपने आप में कोई रोग नहीं है। इसके कारण जो है कई हो सकते हैं। गले में वायरल होता है, वायरल शोथ होता है, मौसम में बदलाव, सर्दी या क्षय रोग, दमा, निमोनिया। यह 3 प्रकार के खांसी होती हैं, 3 या 2 प्रकार की खांसी होती हैं। सूखी खांसी, इसमें बलगम नहीं निकलता, बार बार थोड़े थोड़े समय में लिए खांसी आती है, छाती, गले व सिर में दर्द रहता है। दूसरा जो है बलगम वाली खांसी आती है, जिसमें खांसी आने पर साथ में बलगम निकलता है, जैसे कि ब्रोंकाइटिस में रोगी की छाती में दर्द नहीं होता पर सिर भारी रहता है। इसके जो ट्रीटमेंट हैं, पानी के लिए हल्का गर्म पानी दें, पीने के लिए हल्का गर्म पानी दें, कमरे में विश्राम करवाएं, धूम्रपान के लिए मना करें, नमक के पानी या डिस्प्रिन की गोली को गर्म पानी में डालकर गरारे करवाएं, पौष्टिक आहार दें। इसमें यूज करने वाली जो है 3 दवाइयाँ होती हैं, थस्क, तुसिन DMR, होनिटस या होनिटस। ये 3 प्रकार की दवाइयाँ होती हैं जो इसमें इस्तेमाल किए जाते हैं।